सो गाइस आज हम इस फाउंटेन में टाइल्स लगाएंगे 16 बाई 16 की, जो पहले उस अंदर गलियारा में लगाई थी, वो आज यहाँ पर लगाएंगे इसमें। और ये है क्यारी, यहाँ पर पेड़ पौधे कुछ हरियाली करने के लिए। और ये है गमला तुलसी माता के लिए, इसका तुलसी का चौक लगाएंगे इसमें। यहाँ पर है गाइस। अब टाइल्स कंप्लीट बिछाने के बाद ये गोनी में भी हो गई और दीवार के पास कटिंग भी कर देंगी। देखो तो इस तरफ कटिंग आएगी सब, वहाँ से वहाँ तक। ये अब लगाएंगे इसको।